हेलो एवरीवन, वेलकम टू ऑल ऑफ यू। मैं वरुण आप सभी का वेलकम करता हूं मेरे इस चैनल पर। सो गाइस, इस वीडियो में 3 सितंबर 2019 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर हम लोग कवर करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं फटाफट और इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कवर करते हैं। पहला क्वेश्चन है, रिसेंटली बांग्लादेश हैज साइंड अ पैक्ट विद विच इंडियन कंपनी टू एस्टैब्लिश अ 750 मेगावाट पावर प्लांट। क्वेश्चन का मतलब यह है कि अभी हाल ही में बांग्लादेश ने किस भारतीय कंपनी के साथ पैक्ट साइन किया है। इस भारतीय कंपनी की मदद से बांग्लादेश अपनी कैपिटल ढाका में 750 मेगावाट का पावर प्लांट एस्टैब्लिश करेगा। तो बांग्लादेश ने भारत की रिलायंस पावर के साथ पैक्ट साइन किया है। और रिलायंस किसकी है? रिलायंस है मुकेश अंबानी की। तो रिलायंस मदद करेगा बांग्लादेश की और बांग्लादेश के ढाका में 750 मेगावाट का पावर प्लांट एस्टैब्लिश किया जाएगा। बांग्लादेश में सरकार किसकी है? बांग्लादेश में शेख हसीना की सरकार है, ध्यान रखिएगा। और एक चीज और ध्यान रखिए, शेख हसीना भारत आ रही हैं अक्टूबर 2019 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली इंडियाज लॉन्गेस्ट रेलवे इलेक्ट्रीफाइड टनल हैज बीन इनॉग्रेटेड इन विच स्टेट। अभी हाल ही में भारत का सबसे लंबा रेलवे इलेक्ट्रीफाइड टनल इनॉग्रेट किया गया है कौन से राज्य में? इलेक्ट्रीफाइड का मतलब समझ रहे हैं, जहां पर पटरियों में करंट दौड़ता है। और भारत सरकार ने बजट 2019 में ये अनाउंस किया था कि 2024 तक का टारगेट लेके चल रही है भारत सरकार। भारत में जितने भी रेलवे ट्रैक्स हैं उनमें से केवल 30% ही इलेक्ट्रीफाइड है, बाकी बचे 70% को इलेक्ट्रीफाइड करना है। तो अभी तक की भारत की सबसे लंबी रेलवे टनल जो कि इलेक्ट्रीफाइड करी गई है, इसको इनॉग्रेट किया गया है आंध्र प्रदेश में। अब आपको यह भी ध्यान रखना है कि आंध्र प्रदेश में इसको किसने इनॉग्रेट किया? ये हमारे वाइस प्रेसिडेंट वेंकैया नायडू ने इनॉग्रेट किया। ये टनल, इसकी लेंथ कितनी है? इसकी लेंथ है 6.6 किलोमीटर। और आंध्र प्रदेश में सरकार किसकी है? यहां पर सरकार है वाई एस जगनमोहन रेड्डी की सरकार। Recently, Nadu Bagam team has won Nehru Trophy boat race which was held in which state? क्वेश्चन का मतलब यह है कि अभी हाल ही में नागू बदन चुंदन टीम जीती है नेहरू ट्रॉफी बोट रेस को। तो ये जो बोट रेस हुई है, ये कौन से राज्य में हुई है? ये बोट रेस हुई है केरला में। और केरला में सरकार है पिनाराय विजयन की। कर्नाटका में अभी हाल ही में नई सरकार बनी है बीएस येदियुरप्पा की सरकार। महाराष्ट्र में देवेंद्र फडणवीस की सरकार है और तमिलनाडु में किसकी सरकार है? ई के पलानी स्वामी। ठीक है, तो क्वेश्चन का आंसर है सेकंड वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली Amazon हैज साइंड अ पैक्ट विद विच आईआईटी टू लॉन्च नेशनल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रिसोर्स पोर्टल। अभी हाल ही में Amazon, ये Amazon कंपनी तो आपको पता ही है ना, वॉशिंगटन इसका हेडक्वार्टर है और जेफ बेजोस इसके फाउंडर है। तो Amazon ने किस आईआईटी के साथ पैक्ट साइन किया है जिसके तहत ये भारत में नेशनल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रिसोर्स पोर्टल लॉन्च करेंगे? तो Amazon ने आईआईटी खड़गपुर से हाथ मिलाया है, या फिर हम ये बोल सकते हैं कि Amazon की मदद करेगा आईआईटी खड़गपुर भारत में नेशनल आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रिसोर्स पोर्टल को लॉन्च करने के लिए। अगला क्वेश्चन है, रिसेंटली एन इवेंट, इस इवेंट का नाम है नमस्ते पैसिफिक, वॉज हेल्ड इन विच सिटी। नमस्ते पैसिफिक नाम का ये जो इवेंट है अभी हाल ही में कौन से शहर में एस्टैब्लिश, इसको ऑर्गेनाइज किया गया? इसको ऑर्गेनाइज किया गया नई दिल्ली में, भारत की कैपिटल। और इसमें कई कंट्रीज ने पार्ट लिया, जितने भी पैसिफिक कंट्रीज हैं सभी ने लगभग पार्ट लिया। जैसे पपुआ न्यू गिनी ने पार्ट लिया, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, फिजी, इन सभी कंट्रीज ने यहां पर पार्ट लिया। ये जो नमस्ते पैसिफिक हुआ, इसका मोटो क्या था? ये बेसिकली कल्चर शो था एक तरीके से। मतलब कि पपुआ न्यू गिनी, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, फिजी, इन सभी कंट्रीज का कल्चर यहां पर शो किया गया प्रोजेक्टर के थ्रू। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली यशस्विनी सिंह देसवाल हैज वॉन गोल्ड इन 10 मीटर एयर पिस्टल इवेंट इन आईएसएसएफ वर्ल्ड चैंपियनशिप एट रियो डी जेनेरियो ब्राजील। शी बिलोंग्स टू विच स्टेट और यूटी? ये हैं यशस्विनी सिंह, अभी इन्होंने भारत के लिए गोल्ड जीता है 10 मीटर एयर पिस्टल इवेंट में। ये जो इन्होंने इवेंट में गोल्ड जीता है ये हुआ आईएसएसएफ वर्ल्ड चैंपियनशिप रियो डी जेनेरियो ब्राजील में। ये कौन से स्टेट से बिलोंग करती हैं? तो ध्यान रखिएगा, यशस्विनी सिंह बिलोंग करती हैं दिल्ली से। और ब्राजील की कैपिटल क्या है? ब्राजील की कैपिटल है ब्राजीलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज साइंड अ पैक्ट विद विच कंपनी टू लॉन्च बिल्ड फॉर डिजिटल इंडिया। भारत सरकार ने अभी हाल ही में किस कंपनी के साथ पैक्ट साइन किया है जिसके तहत ये लॉन्च करेंगे बिल्ड फॉर डिजिटल इंडिया? तो भारत ने गूगल के साथ ये पैक्ट साइन किया है। अब ये बिल्ड फॉर डिजिटल इंडिया क्या है? ये बेसिकली एक ऐसा फ्रेमवर्क प्लेटफॉर्म होगा जो कि इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स की मदद करने के लिए बनाया गया है।
अल्टीमेटली हम आसान लैंग्वेज में ये बोल सकते हैं कि भारत सरकार ने गूगल के साथ मिलकर एक पैक्ट साइन किया है, जिसके तहत गूगल एक ऐसा प्रोग्राम डिजाइन करेगा, इसमें भारत के जो इंजीनियरिंग स्टूडेंट पास आउट हो रहे होंगे उनको एमएनसीज के इक्विवेलेंट सारी कॉर्पोरेट सेक्टर की नॉलेज दी जाएगी और कॉर्पोरेट कल्चर सिखाया जाएगा। और गूगल का हेडक्वार्टर आप सभी को पता है, इसका हेडक्वार्टर है कैलिफोर्निया और गूगल के सीईओ कौन है? सुंदर पिचई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली इंडियन आर्मी हैज अनाउंस्ड टू प्रिपेयर फर्स्ट विमेन सोल्जर्स बैच, हाउ मच कैंडिडेट विल बी सिलेक्टेड इन दिस बैच। भारतीय सेना ने अभी हाल ही में अनाउंस किया है कि पहला महिला सोल्जर्स का बैच ये डिजाइन करेंगे। तो ये जो पहली महिला सोल्जर्स का बैच बन रहा है, इसमें कितनी महिलाओं को शामिल किया जाएगा? तो ध्यान रहे, हर बैच में अब 100 महिलाओं को शामिल किया जाएगा। इंडियन आर्मी ने अनाउंस किया है कि हर बैच में 100 महिलाएं रहेंगी और ये तब तक सिलसिला चलेगा जब तक 1700 सोल्जर नहीं हो जाते। ठीक है, तो 1700 सोल्जर्स तक बनाए जाएंगे बैच लगातार हर साल, और हर साल 100 फीमेल सोल्जर्स को यहां पर ट्रेन किया जाएगा। इनको ट्रेन कहां पर किया जाएगा? इनको आर्मी यूनिट बेंगलुरु में ट्रेन किया जाएगा। ओके, और ध्यान रहे ये जो ट्रेनिंग होगी ये इक्विवेलेंस टू मेंस कॉम्बैट एक्सरसाइज होगी। जो मेंस कैंडिडेट्स को ट्रेनिंग दी जाती है कॉम्बैट एक्सरसाइज, वो सारी एक्सरसाइज यहीं पर फीमेल कैंडिडेट्स को दी जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हु विल बी अवॉर्डेड बाई बिल एंड मलिंदा गेट्स फाउंडेशन। आपको पता है बिल एंड मलिंदा गेट्स फाउंडेशन क्या है? ये बिल गेट्स की एनजीओ है, ठीक है, और इनकी वाइफ का नाम है मलिंदा गेट्स, तो उन्हीं के नाम पर ये एनजीओ है। तो माइक्रोसॉफ्ट अपनी एनजीओ चलाता है भारत में। भारत में जो बिलो पॉवर्टी लाइन है उनके लिए एनजीओ बहुत कुछ करती चली आ रही है पिछले कई सारे सालों से। तो बिल एंड मलिंदा गेट्स फाउंडेशन अभी हाल ही में इन्होंने अनाउंस किया कि पीएम नरेंद्र मोदी को सम्मानित करेंगे। क्यों सम्मानित करेंगे? पीएम नरेंद्र मोदी के स्वच्छ भारत अभियान के लिए सम्मानित करेंगे। और ध्यान रहे, स्वच्छ भारत अभियान को लॉन्च किया था 2014 में, और इसके लिए जो टारगेट लिया गया था वो 2019 लिया गया था। 2019 2 अक्टूबर को महात्मा गांधी की 150वीं बर्थ एनिवर्सरी हम लोग सेलिब्रेट करेंगे, तो इस वजह से टारगेट लिया गया था और ये टारगेट पूरा होने वाला है। तो इस वजह से पीएम नरेंद्र मोदी को सम्मानित करेंगे बिल एंड मलिंदा गेट्स फाउंडेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली साउथ एशियन स्पीकर्स समिट हेल्ड इन विच कंट्री। अभी हाल ही में साउथ एशियन स्पीकर्स की समिट एक हुई, जो कि कौन सी कंट्री में हेल्ड हुई? ये हुई मालदीव्स में। और मालदीव्स की कैपिटल क्या है? मालदीव्स की कैपिटल है माले। और आपको याद रहना चाहिए, मालदीव की कैपिटल माले में ही ये समिट हुआ है। ठीक है, तो ये भारत की तरफ से ओम बिरला भी पहुंचे यहाँ पर पार्ट लेने के लिए। मालदीव्स के प्रेसिडेंट कौन है? ये हैं इब्राहिम मोहम्मद सोली। और यहाँ पर कई सारे कंट्रीज ने पार्ट लिया, जैसे कि पाकिस्तान, श्रीलंका, इंडिया, भूटान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश। इन सभी कंट्रीज ने यहाँ पर पार्ट लिया है। और एक चीज आपको और ध्यान रखना है, ये 2 डे इवेंट था, 1 और 2 सितंबर को ये हुआ वहां पर। और मालदीव की कैपिटल माले, यहाँ पर करेंसी चलती है मालदीवियन रुफिया, रुफिया यहाँ पर चलता है। और इराक की कैपिटल है बगदाद, इंडोनेशिया की कैपिटल है जकार्ता, भूटान की कैपिटल है थिम्पू। उम्मीद करता हूं सभी क्वेश्चन आपको क्लियर हो गए होंगे। फर्दर कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। थैंक यू सो मच। और अन अकेडमी पर अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो आप मेरा रेफरल कोड यूज कर सकते हैं, ये वरुण 777। इसका यूज करके 10% का फ्लैट डिस्काउंट आपको अन अकेडमी पर मिल जाएगा। थैंक यू सो मच, हैव अ नाइस डे, टेक केयर, बाय बाय।